والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام تعریفیں حمد و ثنا اللہ جل مجدہ الکریم کے لیے، درود و سلام نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم احمد مصطفیٰ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات والا صحابہ کے لیے حمد و ثنا کے بعد انتہائی عزت و تکریم کے لائق حاضرین و سامعین، بالخصوص حضرات علماء کرام مشائخ اسلام، بالخصوص حضرت پیر صاحب قبلہ دامن برکاتہم العالیہ، دوستو بزرگوں بھائیوں، محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عنوان سے سجائی گئی اس خوبصورت پروقار اور نور بھری تقریب صحیح میں ہم حاضر ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین مدین کے ساتھ اخلاص کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہر ریاکاری تصنع بناوٹ سے ہم سب کو ہمیشہ محفوظ فرمائے۔ دوستو، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چونکہ قریش میں سے تھے، انہی کی نسل میں سے تھے، فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم، یہ رسول میں نے تمہی میں سے تمہیں عطا فرمائے ہیں۔ بڑا مشکل ہوتا ہے کہ جو آدمی آپ کے سامنے پیدا ہوا، بڑا ہوا، جوان ہوا، پھر اس کی اتباع کرنی پڑے، اس کی پیروی کرنی پڑے، اس کے پیچھے چلنا پڑے، وہ کسی کے بھتیجے بھی لگتے ہوں، بھانجے بھی لگتے ہوں، چچا زاد بھی لگتے ہوں، خالہ زاد، پھوپھی زاد بھی ہوں، پھر ان کی اتباع کی بات کی جائے، ان کی پیروی کی بات کی جائے اور ان کی غلامی کی بات کی جائے، یہ تھوڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ نفسیاتی طور پر انسان کا یہ مزاج ہے کہ آپ کو بتایا جائے نا کہ ایک مولانا صاحب کراچی سے آ رہا ہے اور میری طرح کا کوئی نکما آدمی بے شک وہاں سے آ جائے، تو چونکہ لفظ یہ ہے کہ کراچی سے آیا ہے تو تھوڑا ذہن میں بات بیٹھ جاتی ہے کہ بندہ دور سے آ رہا ہے، اور پڑوس میں ایک بہت بڑا شیخ الحدیث بھی رہتا ہو لیکن چونکہ پڑوس میں رہتا ہے، یہ انسان پر ایک اس کے ذہن کا، اس کی طبیعت کا ایک خاصہ ہے۔ تو باہر سے دور سے تو کسی کو ماننا آسان ہوتا ہے لیکن گھر کے اندر ہی ماننا یہ تھوڑا مشکل کام ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے اپنے تھے اور ان اپنوں کے سامنے اپنے گھر میں دعوت پکا کے جب حضور نے دین پیش کیا تو یہ مشکل ہو گیا ماننا، انہوں نے دلیل مانگا۔ آپ نبی ہیں تو دلیل کیا ہے؟ اب یہ کہ معجزات بھی حضور دکھاتے ہیں، اللہ نے میرے محبوب پاک کے دستے مبارک میں بڑی طاقتیں عطا فرمائی، بعض بریلوی کہتے ہیں جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں، ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام، دو عالم کا وزن بھی بڑھ جائے تو کوئی پرواہ نہیں، جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں۔ تو سارا کچھ سرکار دکھا سکتے، حضور کو اللہ تعالی نے طاقتیں عطا فرمائی، با اختیار بنایا، لیکن جب اپنوں نے دلیل مانگی، آپ نبی ہیں تو دلیل دے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ محبوب آپ ان سے فرما دیں کہ میں کو باہر سے تو نہیں آیا، فقط لبثت فیکم عمرا من قبل، یہ قرآن پاک ہے، فرمائے اس سے پہلے میں عمر تمہارے بیچ گزار چکا ہوں، باہر سے نہیں آیا اور میرا تمہارے بیچ رہنا
और बुतों के इस मैले मुआशरे में रहकर खुदा की तौहीद और किरदार का इतना निखरा हुआ तुम्हारे सामने पेश करना अफल आता की लोग, क्या तुम्हें अकल कोई नहीं? जिस मुआशरे के अंदर लोग एक दूसरे का गला काटते हो, खड़े ऊंट को नेजा मार के खून निकाल के पी जाते हो कि प्यास लगी हुई थी, इतने कठिन मराहल में मेरा भी किरदार देखो, मैंने तुम्हारे बीच सारा वक्त गुजारा है, अगर मेरी तरह के किसी के अखलाक हैं तो दिखाओ। आप मेरी बात पे तवज्जो करें, मैं क्या कह रहा हूं, अगर किसी तरह किसी का मेरी तरह का किरदार है तो पेश करो, फकत अल्लाह ने सुतू फी को उमर मिन कबल बार से नहीं आया, मैंने तुम्हारे बीच उम्र गुजारी, अफला ताकि लोग तुम्हें अकल नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 40 साल जिंदगी जो ऐलान नबुव्वत से पहले की, हुजूर ने पहले की नबुव्वत को बाद वाली नबुव्वत पर बतौर दलील के पेश करवाया, फरमाया कि मेरी तरह का, अब उलमा बैठे कोई और भी बात इस इशारे से साबित हो रही है तो उसे भी समझ लें कि वो जो पहले की 40 साल की हयात मुबारक है हुजूर ने तो बाद वाली पर उसे बतौर दलील बनाया। और बहुत सारे लोग बेचारे अभी तक यही उलझे हुए हैं, अभी यही उलझे हुए हैं। तो मेरी बात पर आप तवज्जो करेंगे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार इको जरा कम कर लेंगे, हुजूर के अखलाक, सरकार का जो अपना एक होता है अच्छी अच्छी बातें करना वो तो सबको आती है, वो तो आवाम ज्यादा अच्छी बातें आप कर लेती है, कौन सा सियासी लीडर है जो अच्छी बात नहीं करता, है कोई कोई ऐसा जो कहता हो मेरे आने पे महंगाई हो जाएगी, मेरे आने पर जो है वो हालात खराब हो जाए, कोई कहता है? सारे कहते हैं बारिश ही होगी तुम देखना, और कमाल कर दूंगा जब आऊंगा, बातें सारी थोड़ी सी खोलेंगी आपने तो बंद कर, मैंने तो कम करने को कहा था अजीज। अब ठीक है, होता ही है कि अच्छी बातें सारे कर रहे हैं और अच्छी बातें करना आसान हो गया है, बड़ी बड़ी बातें, और लोगों ने लोगों को बातों में घेरा हुआ है। बहुत सारी जगह पे आप देखते हैं कि लोग बातों से घेर लेते हैं, लेकिन जब करीब जाके लोग किरदार देखते हैं तो परेशान हो जाता है। इस वक्त उम्मत का सबसे बड़ा मसला ये नहीं कि तकलीफ करने वाले लोग थोड़े, तहरीर करने वाले लोग थोड़े, इस वक्त मसला ये नहीं कि हमें किसी मौजू पर लेक्चर नहीं देना आता। मेरी तरह के बंदे से भी आप कहेंगे कि मैं किसी उनवान पर कई घंटे बोलूंगा, तबलीग के लिए अच्छे अल्फाज की जरूरत तो होती है, लेकिन जिस काम से तबलीग मुअस्सर होती है वो अच्छे अल्फाज ही नहीं, वो अच्छा किरदार होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किरदार दिखाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने गुलामों को किरदार दिखाया अमल। हुजूर ने गरीब की बात की तो सिर्फ बात नहीं की, हुजूर ने गरीब के हुकूक बयान किए तो बाजारों से निकल के भी बयान फरमाए, गरीब के हुकूक बयान फरमाए तो इस तरह नहीं बयान फरमाए कि बहुत बड़े महल की छत से खड़े होकर खिताब फरमाया हो, बल्कि मेरे नबी पाक ने हुकूक के गरीबों के हुकूक बयान किए हैं तो तेरे खुद भी खुश रोटी खाई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीब के हुकूक बयान किए तो फिर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे मुबारक फरमाए, दराज पोश पर भी सवारी फरमाई। हुजूर ने गरीब के हुकूक बयान किए हैं तो अगर गरीबों ने पेट पर एक पत्थर बांधा है तो मदीने वाले ने दो पत्थर बांध के दिखाया, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीब के हुकूक बयान किए तो इस तरह नहीं बयान किए कि छोटे पोश से तगड़ी रोटी खाई और बाकी सारे अकीदतमंदों को जनाब शाफर में चावल मिले, और बात हो रही है हुकूक के गरीबा इस तरह नहीं, बल्कि आप हदीस पर पढ़िए, हजरत सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जंग खंदक के मौके पर ना हालात बड़े अजीब थे, गुर्बत थी, कहर का दौर था, हम खंदक खोद रहे थे, फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे साथ काम में शामिल थे, हुजूर ने भी कुदाल पकड़ी हुई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काम में बाकायदा अमलन अमलन काम में शामिल थे। अमलन मैं क्या करूं, अब ये बात तो मुफ्ती साहब से भी नहीं की जा सकती कि आप भी अमल शामिल हो गए, और पीर साहब से करेंगे तो वैसे बहुत बड़ी बेहतरी हो जाएगी, किसी पीर साहब से कहेंगे तो मसला बड़ा खराब हो जाए,
लेकिन ये कि सरकार भी खंडक खोदने में बनफ्स नफीस शामिल थे और अरश सही में मौजूद है। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं कि जब सियापा ने काम में पेट पे एक पत्थर बांधा तो नबी पाक ने फरमाया मैंने दो बांधे। फरमाते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर भी नकाहत थी। मैं परेशान हो गया, घर जाके बीवी से कहा कि बड़ी कमजोरी है और भूख के आसार दिखाई दे रहे हैं, तो कोई खाना है? कहने लगे थोड़े से जाओ एक बकरी का बच्चा है, तू जिबा कर दे मैं पका दे देंगे। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं मैंने कहा कितने को लोग खा लेंगे, तो कहने लगी कि 8-10, तो वहां 1000 के लगभग लोग थे। कहते मैं गया, आप मेरी बात पे गौर करें मैं क्या कह रहा हूँ। मैंने जाके हुजूर के कान में कहा मेरी अहलिया ना बीबियां बड़ा समझाती हैं बारीक बारीक करके, कहती हैं वो ना मुझे दरवाजे तक कहती गई कि जरा ना 10 बंदों का ही खाना है, 10 बंदों का है। ये मौजदा तो है, ये कर्म तो है ही, पर इसमें जो अखलाक है उसको भी तो जाने ना। कहते मैंने जाके हुजूर के कान में सरगोशी की, या रसूल अल्लाह 10 बंदों का खाना है तो आ जाते हैं ना, खास खास काम चल रहा है, 10 बंदों का खाना है आ जाए। मेरी बीवी ने थोड़े से जौ पीस लिए, एक बकरी का बच्चा ज़बह करके मैं हंडिया चूल्हे पे चढ़ाया है, हुजूर आ गए। तो कहते हैं मैंने कान में कहा था अल्लाह के रसूल खंदक से बाहर निकले और हुजूर ने तमाम सहाबा पे नजर डाल के फरमाया तैयारी कर लो भी जाबर ने दावत पकाई है। मैंने कान में सरगोशी की, कान चलो भाई सारे। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह फरमाते हैं जब हुजूर ने कहा चलो तो बाकी तो चल रहे थे तो मैंने दौड़ना शुरू कर दिया। मैंने दौड़ा, थाका खा रहा है, बीवी से आके कहा तुझे तेरी मां रोए, हुजूर तो सारे लोगों को लेके आ रहे हैं। कहने लगी हुजूर को बता दिया था ना 10 बंदों का खाना है, ये आपको सियासता में लफ्ज मिलेंगे, पता नहीं लोगों ने अकीदे कहां बैठ के बनाए हैं। कहा हुजूर को कह दिया था ना, हुजूर को कह दिया था ना कि 10 बंदों का खाना है। अगर जाबिर कहने लगे तुझे तेरी मां रोए, मैंने कह दिया था पर हुजूर ने मेरे भी सबको बुलाया है। फरमाया ठीक है, अगर हुजूर ने खुद बुलाया है तो फिर अल्लाह जाने अल्लाह का रसूल है। ऐसा नहीं है कि बात गरीब की करनी है और फिर गरीबों का लंगर अलग है और अमीरों का लंगर, ये अंदाज नहीं। बात चलो भाई सारे। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं जब मैं आ रहा था तो हुजूर ने मुझसे दो बातें की, फरमाया तो हड्डियां चूल्हे से मुंह उतार रहा और दूसरा मेरी बीवी अपनी बीवी से कहना कि रोटियां ना शुरू करे पकाना। आप फरमाते हैं मैं आ गया, मैंने अहलिया को दोनों बातें बता दी, उधर हुजूर भी आ गया। एक और भी रट्टा बड़ा सा है, ये खाके पता क्यों बनते हैं मां सजा। ये कुछ लोगों ने ना दरवाजा खोला था, उन्होंने कहा था नबी हमारी तरह नहीं, अब वो झूठे आंसू बहा रहे हैं। हमारे बुजुर्गों ने उस वक्त उन्हें कहा था कि तुम कुफर को रास्ता दे रहे हो, अगर मां सजा हमारी तरह है तो सियासतदानों के तो रोज कार्टून टीवी पे आते थे, तुमने ये लोगों को रास्ता दिया है, तुमने ये रास्ता दिया है। अगर तुम उन्हें बताते कि नबी हमारी तरह नहीं होते, वो रहते जमीन पे हैं पर उनका रिश्ता अर्शे मौला के साथ होता है, फिर लोगों को ये मौका ना मिलेगा। तुमने बात तुमने रंग बड़ा कलर पेश किया, इस वजह से खराबी हुई। मेरी बात बराबर जो करेंगे हजरत जाबिर, अब देखे ना जो बंदा कहता है कि अपनी तरह ही है, यहाँ बंदा कोई भी मेरी तरह का मरीज आदमी भी अगर उसे किसी वक्त को तकलीफ भी हो तो मजमे के सामने वो ऐसा अच्छे तरह खांस भी नहीं सकता, लोग क्या कहेंगे। यहाँ का बंदा थूक दे तो उससे डॉक्टर कहते हैं बीमारी का दवा, ये काम ना करें। लेकिन ये ज़ाते रिसालत है, ये सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है। अल्लाह के रसूल से शरीफ ले गए, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं हंडिया चूल्हे पे थी, फरमा मेरे करीब करो। कहते मैंने करीब की तो नबी पाक और उसमें लुआ पे दहन डाल दिया, थोक मुबारक। आटा गूंदा हुआ था उसमें भी हुजूर ने लुआ पे दहन डाला, थोक मुबारक। फरमाया अपनी अहलिया से कहो तो अकेले नहीं रोटियां पका सकते, एक बीवी और भी कई मोहल्ले से बुला ले। कहते दो बीवियां रोटियां पकाती रही, खाना था 8-10 बंदों का, खाया सारे लश्कर ने। खाना पहले से भी ज्यादा है।
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چٹائی پر بیٹھ کر غریبوں کے ساتھ کھانا کھایا. دیکھیں حضور نے فقیری مانگی اللہ سے. حضور فرماتے ہیں لوگوں کو مجھے اختیار ملا تھا, اختیار اس حدیث کو کبھی نہ بھولنا ملت کے جوان. حضور فرماتے ہیں مجھے اللہ نے اختیار دیا, میں چاہوں تو نبی اور بادشاہ بن جاؤں حضرت یوسف کی طرح, حضرت سلیمان علیہ السلام. میں چاہوں تو نبی اور غریبوں تم غریبی سے پیار کیوں نہیں کرتے؟ غریبی تو اتنی پیاری لاڈلی اور میٹھی چیز ہے کہ میرے نبی پاک نے رب کریم کی بارگاہ میں اس کی مالک میں بادشاہ بھی بننا چاہتا, میں تیرا بندہ اور نبی بننا چاہتا. مقام بندگی لے کر نہ لو شان خدا, تمہیں اگر اتنی بڑی شان ملے تو بندگی کا جو درجہ ہے وہ بڑا ہے. حضور نے صرف غریبوں کی بات نہیں کی بلکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ طریقہ مبارکہ ہے کہ فقیری میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت ہے. اعلیٰ حضرت بریلوی نے حدیث کی ہے مرمد دار شریف میں, عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے حضور مسجد میں تشریف لائے, حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اقامت کہہ دی, وقت نماز کا ہو گیا, لوگ تیار کھڑے ہیں, لیکن حضور نے فرمایا ذرا ٹھہر ہو گیا, یعنی اقامت کے بعد بھی ذرا ٹھہرے ہیں, لوگ سب بنائے کھڑے, میں رکو میں آیا. حضور گھر تشریف لے گئے, تھوڑی دیر کے بعد آئے, لوگوں کو بڑا تجسس تھا, سرکار نماز کے لیے پوچھا نہیں کسی سے بھی, لیکن حضور تو جانتے ہیں نا انسانی نفسیات, اگر انہیں بتایا نا تو یہ ساری نماز میں سوچتے رہیں گے پتا نہیں دارے کیوں گئے, عمدہ سوچتے رہتے ہیں نا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے تم سوچو گے کہ میں تمہیں پہلے بتا دیتا ہوں, میں نماز کے لیے جب آیا کھڑا ہوا تو مجھے خیال آیا کہ صبح میرے گھر میں کچھ رقم آئی تھی, میں نے ساری بانٹ دی, تین دینار رہ گئے, اب جب نماز کے لیے کھڑا ہونے لگا تو خیال آیا کہ وہ تین تو پڑے ہوئے ہیں, ایسا نہ ہو کہ پڑے کے پڑے رہ جائیں اور رات بیت جائے. تو میں نے تمہیں تھوڑا سا انتظار اس لیے کرایا ہے کہ غریبوں کا حق نہ نماز سے پہلے پہلے غریبوں تک پہنچا, وہ جا کے ڈیوٹی لگا کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اب ہمارے یہاں تو تقریریں ہیں, ہمارے یہاں تو خطبے ہیں, ہمارے یہاں تو مقالہ جا, ہمارے یہاں میں امیر کی بات نہیں کرتا, غریب بھی غریب کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں. حضرت زہرا بن جمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں امام غزالی نے لکھا, کہتے ہیں میں نبی پاک کے ساتھ سفر میں تھا. دیکھو میری بات سنو, اگر زندگی میں انسانوں کی قدر کرنے لگو گے نا تو انسانیت ہمیشہ سے زیادہ رہے گی, اور اگر انسان اپنے مفاد کے لیے انسانوں کی عزت چھوڑ دے گا, ہم نے انسانوں کی قدر چھوڑ دی, اب جیبوں کی قدر ہے, اب دولت کی قدر ہے, شہرت کی قدر ہے, کسی کے نام کی قدر ہے, انسانوں کی قدر کریں گے نا جب آپ انسانوں کی, آپ کا جب یہ مزاج ہوگا نا کہ میں نے کسی شخص کی, انسان غریب امیر ہو ہی جاتا ہے, چھوٹا بڑا ہو ہی جاتا ہے, جب آپ کا لب و لہجہ پیار والا ہو, ہمیں کیا ضرورت ہے کسی شیر سے جا کے کہنے کی کہ ہماری عزت کرو, ہمیں دوسرے کی عزت کیوں نہیں کرتا, ایک دوسرے سے پیار کیوں نہیں کرتا, اتنا تو بڑا مسئلہ ہی کوئی نہیں. یہ جو ہم نارمل طبقے کے لوگ ہیں یہ تھوڑا تھوڑا غریبوں کا خیال رکھنے لگ گئے, ہمیں کسی امیری کی ضرورت ہی کوئی نہیں. اور کسی شاعر سے کسی نے پوچھ لیا تھا کہ تمہارے گاؤں میں کیا حال ہے, تو اس نے کہا کہ آج بھی گاؤں میں کچھ کچے مکان ہو رہے, اپنے ہمسائے کے گھر فاقہ نہیں ہونے دیتے, ان کا مکان کچا ہے, ساتھ والے کو بھی سالن تھوڑا دے دیتے ہیں, گزارا ہو جاتا ہے. تھوڑا سا آپ کا لیبر, ایک سوال اٹھاتے ہیں مستشرقین لبرل لوگ, کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غلام بھی کا کر رہے تھے, حضرت ابو بکر کے زمانے میں, حضرت عمر, عثمان, مولا علی ان کے زمانے میں, ایک حضور نے حکم دیا سود حرام ہو گیا, ایک آیت آئی سود حرام ہو گیا, تو یہ کہ غلام بکتے رہے, تو میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ دین پڑھتے نہیں نا, اس لیے آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. نبی پاک نے تو غلامی کا سٹیٹس ہی بدل دیا, حضور نے یہ رنگ بدل دیا. یہ اچھی طرح سمجھ لیں کہ نبی پاک نے جو منشور دیا وہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے غریب کو امیر کر دیا, یہ منشور نہیں ہے, ہر غریب کو امیر کر دیں گے یہ منشور ہی نہیں, بلکہ حضور نے جو ہمیں دستور منشور دیا ہے وہ یہ ہے کہ
कि हम गरीबी को इतनी इज्जत दे देंगे, गरीब को इतना वकार दे देंगे कि कई अमीरों का भी गरीब होने को दिल करेगा। और इस पर हदीसें मौजूद हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, वो लोग जिनको अल्लाह कयामत में सब्र करने वालों को अजर देगा ना, जो गरीबी पे सब्र किया, तकलीफ पे सब्र किया, जब अल्लाह उन्हें अजर देगा ना तो बड़े सुख में रहने वालों का दिल करेगा काश हमारे जिस्म कैंचियों से काटे जाए, हम तकलीफ में रहते ताकि अजर हमें भी नसीब हो। गरीबी को फकार किया। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, ये जो नौजवान बिलखसूस कालम यूनिवर्सिटी से वाबस्ता है, इस हदीस को अच्छी तरह याद करें। दूसरा वो तबका है जिनके पास एक मुलाजम है, ये दो है या तीन है, वो इस हदीस को अच्छी तरह याद करें। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, नबी पाक ने फरमाया, ये जो तुम्हारे गुलाम है ना, ये तुम्हारे भाई है। बदल दी सीट हुजूर ने गुलाम, गुलाम गुलाम रहे ये। फरमाया तुम्हारे गुलाम तुम्हारे दी। और आपको पता है लोग तर्जमा अपनी मर्जी का भी कर लेते हैं, तू मेरा भाई है। ये उस वक्त जब बिजनेस पार्टनर भी बने नहीं थे, और बनने के बाद जब 6 महीने गुजरे तो फिर चाय की प्यालियों का भी साफ कर लिया, फिर बोतलें नहीं थी कटी, जब गए थे लाहौर तो उसका भी साफ किया। वो दरवेश ने कहा था कि कोरे पर किताब नहीं होते, पत्थर दे दे गुलाब नहीं होते, बोले आप पहले ही सोच के लाई फिर यारा नाल हिसाब नहीं हो, बोले आप पहले ही सोच के लाई यारा नाल तुम्हारे गुलाम तुम्हारे भाई। पता था लोग भाई का भी अपनी मर्जी का तर्जमा निकालेंगे, सरकार ने हदें भी बयान कर दी। फरमाया तुम्हारे भाई है, जिस तरह का खुद खाना उसी तरह का इन्हें भी खिलाना। ये करे ना जो बड़े हाथ चाटर लिए फिरते हैं इंसानी हुकूक का, ये वाली बात करे ना। हुजूर ने फरमाया जिस तरह का खुद खाना उस तरह का इन्हें भी खिलाना, जिस तरह का खुद पहनना उस तरह का इन्हें भी पहनाना। और ये लफ्ज है सियासत पे, फरमाया अपने गुलामों की ताकत से ज्यादा उन पर बोझ ना डाल, और अगर कभी डाल लो तो फिर उनके काम में उनकी मदद भी कर। मुझे बताओ जब गुलाम और आका एक जैसे कपड़े पहन लेंगे, एक जैसी रोटी खाएंगे, और मुशक्कत से ज्यादा काम ही नहीं उन पर डाला जाएगा, तो तसव्वुर रह जाएगा गुलाम का, कोई तसव्वुर रह जाएगा। ये तो आग है, उसके पास 4 पैसे आते हैं, वो ड्राइवर लगता है, फिर उस बेचारे को बड़ी तकलीफ होती है, या दरवाजा मैं नहीं खोलना, ड्राइवर ही खोले, मैंने नहीं खोला, ये वही खोल तो पता कैसे चलेगा कि मैंने ड्राइवर रखा होगा। ये कमजोर लोग इस तरह करते, फिक्री तौर पर लोग हार जाते हैं, उस तरह क्या करते हैं, उन्हें मनमाना पड़ता है कि मैं हारे। जो लोग बावकार होते हैं उनकी ये सोच नहीं होती। हजरत ज़ाहब बिन जमान के अंदर मैं हुजूर के साथ सफर कर रहा था, गर्मी बड़ी सफर और सरकार भी पैदल चल रहे थे, मैं भी था, रास्ते में भी बाघ आ गया, बाघ में भी घुमा, कुमा दे के हुजूर फरमाने लगे मैं थोड़ा गुस्सा न कर लूं, गर्मी बड़ी, मेरे नसीब जागे कि चलो मुझे भी खिदमत का मौका मिला। ज़ाहब बिन जमान के अंदर अल्लाह के रसूल उसमें गुस्सा कर लगे, कपड़ों से मेरे गुस्सल था, फिर भी हुजूर ने मुझे कहा मैं चादर तान के खड़ा रहा। शर्म और हया जो है ना, ये इंसान की सबसे बड़ी खूबसूरती है, ये सबसे बड़ी जीनत है जमाना में इंसान का, शर्म वाला, ये सबसे बड़ी चीज है। शर्म और हया वाले जो लोग होते हैं वो खूबसूरत होते हैं। हया एक बेहतरीन मेकअप है अगर आपको नसीब हो जाए। हजरत उज़ैबा बिन जमान के अंदर पहले मैं चादर तान के खड़ा हो गया, हुजूर गुस्ल फरमाने लगे, थोड़ा सा हुजूर ने गुस्ल किया ना तो मेरी तरफ हुजूर ने देखा कि अब ये बेचारा खड़ा है मेरे लिए, तो थक ना जाए, तो फरमाया दिल मेरा कर रहा है थोड़ा और, तो मैंने कहा हुजूर नहाए ना, आप नहाए, इमाम गजाली लिख गए कहते जब थोड़ा देर और गुस्ल के पास सरकार फारिग होने लगेगा उज़ैबा पास, तब उज़ैबा कहने लगे नहीं हुजूर अब मेरा दिल कर रहा है थोड़ा गुस्ल और करें, मेहरबानी फरमाएं थोड़ा ना और गुस्ल करें। कितने सरकार फारिग होने लगे तो मैंने फिर अर्ज की हुजूर मेहरबानी करना थोड़ा और गुस्ल करें, आप फरमाते हैं मुझे क्या पता था कि अंजाम क्या है, अगली बात क्या है। हुजूर देर तक गुस्ल फरमाते रहे, गर्मी के मौसम में ठंडे पानी में, सरकार की तबीयत मुबारक को मैंने देखा था, खुश किया हुजूर राजी, मैं भी बड़ा राजी था कि आज मुझे कुछ खिदमत का मौका मिला। लेकिन फरमाते हैं दोस्तों अजीब बात हुई, जब सरकार फारिग हुए ना
तो फरमाने लगे अब चादर मुझे दे, मैं पकड़ता हूँ और तू हो सकता हो जो गुलामों से वो आकर फरमाया ये दे मुझे और तू नाराज हो गया। आप कहते हैं भी आप ये क्या बात आज नहीं सुना रहा, इस तरह तो छह मुलाजिम रखे हुए हैं वो आगे निकल जाएंगे। और सुन भाई ये मैदान वाले रसूल का वो किरदार है जिसने दीन तकरीरों में नहीं रखा, दीन रूहों तक उतर गया, दिनों की गहराइयों तक चला गया। हमारा मजहब हमारा इश्क बन गया। अल्लाह तबारक व तआला ने दिलों में उतारा काम यकीन करें। जब जब जदीद को पढ़ते हैं, जब जब सीरत को पढ़ते हैं, दीन से इश्क होता है, वाह वाह के लफ्ज निकल गए, गवाही दे दिया रूह की क्या बात। ये तब होता है जब आपको इंशाअल्लाह सदर नसीब होने लगे। अजीज दोस्त हुजूर ने फरमाया जब तू गुस्ल कर, तो हजरत ज़ाफ़ा बिन यमान कहते मैं पहले बड़ा राजी था, मैं परेशान हो गया, मैंने कहा हुजूर नहीं मैं ठीक हूँ। जो गर्मी मुझे लगा लगी तुझे नहीं लगा, मेरे लिए मौसम हो रहा है तेरे लिए चल कर गुस्ल। मैंने उसकी हुजूर आप मेहरबानी फरमाएं। कहते सरकार ने फरमाया नहीं ये तो तुझे करना पड़ेगा। फरमाते हैं मैं भी कुएं से पानी निकालने लगा, गुस्ल करने लगा, सरकार ने चादर पकड़ ली। थोड़ा सा गुस्ल करने के बाद मैंने कहा हुजूर बस, मैं नहीं भाई मेरा दिल कर रहा थोड़ा और कर। फरमाते मैं ना थोड़ी देर मैंने गुस्ल और किया और मैंने कहा हुजूर बस मैं तादा हो गया। तो कहते हैं हुजूर फरमाने लगे तू कितनी दफा ना करेगा मैं तुझे कितनी दफा समझाऊंगा। मैं तुझे मोटी सी बात बता देता हूँ, जितनी देर मैंने गुस्ल किया तूने भी उतनी देर किया, तूने भी उतनी देर गुस्ल कर। ऐसा कोई महबूब कहीं होगा न कहीं है, देखो बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशीन है, और मिलता नहीं कौन है जो क्या क्या तेरे दर से, एक लफ्ज नहीं है जो तेरे लब नहीं है। आप छोटे नहीं होते जब आप किसी को इज्जत देते हैं, आप बड़े होते हैं, आपका कद ऊंचा होता है, आपको अल्लाह ताला वकार देता है, आपके लिए अल्लाह ताला और रहमत के दरवाजे खोल देता है। अजीज दोस्तों याद रखना रसूल पाक ने अमलन अखलाक दिखाया, अमलन और करके दिखाया। और फिर ये रंग ना आगे मुंतकिल हुआ। हजरत मौला ने शेर खुदा का करम अल्लाह तआला वजह करीम अपने गुलाम से फरमाने लगे चल बेटा बाजार में कपड़े खरीद ले। गुलाम का मैं साथ गया, मौला ने दो जोड़े खरीदे, महंगा या सस्ता, मैं समझ गया महंगा आका का है सस्ता गुलाम का है। फरमाते हैं जब वो चौक आया ना जोड़े दोनों मैंने कपड़े मैंने उठाए, वो चौक आया जहाँ से मौला कायनात ने अपने उजरे नूर में जाना था और मैंने अपने घर जाना था, तो हजरत अली फरमाने लगे ला मेरे वाला मुझे दे। पक्की बात थी, मैंने वो महंगा जोड़ा निकाल के दिया, तो हजरत अली फरमाने लगे ये तो नहीं ना मेरा, अल्लाह करे आपको समझ आए ये तो नहीं ना मेरा, तो दूसरा है। तो कहते मैंने एक दलील पेश की, एक इल्लत बयान, एक सबब बयान किया ये जोड़ा देने का महंगा, एक सबब मैंने जो सबब बयान किया मैंने कहा हुजूर आप महंगा पहने क्योंकि आप आका हैं और मैं सस्ता पहनता हूँ क्योंकि मैं गुलाम हूँ, तो हजरत अली क्योंकि आलिम है तो आलिम दलील देता है। अब उसने मेरी वजह बयान की थी तो हजरत अली हुक्म नहीं दे सकते थे, कह सकते थे नहीं इधर दे मैंने यही पहना है, लेकिन क्योंकि उसने एक वजह बयान की थी तो आलिम दलील का जवाब दलील से देता है, उसे दलील तोड़नी आती है। हजरत मौला अली कहने लगे ठीक है मियां अगर तूने एक वजह बयान किया तो एक वजह मैं भी बयान कर देता हूँ। अर्ज की हुजूर वो क्या, फरमाने लगे तू सस्ता मुझे दे ना और मैं कहता तू रख, वजह उसकी ये है कि मैं बूढ़ा हूं मैं सस्ता पहनूंगा, तू जवान है तू महंगा पहन ले, तू ये मेरे वाली दलील में अमल करना मेरे। आपका गुलाम कहता है लोगो एक जोड़ा लिया मैंने खुतबा नहीं सुना, एक लिबास की तब्दीली की बात हुई शेर खुदा चले गए, मैं सारी रात अपने कमरे में रोता रहा। और वो कहते हैं कि वो जमाने बीत गए, वो वक्त था जो गुजर गया, लेकिन आज भी जब दुख खेल लेते हैं तो चौक में खड़े हुए मौला अली शेर खुदा का वो लिबास देने का तोहफा देने का वाक्य याद करता हूँ, मेरा रब मेरे कलेजे को ठंडक का फरमा दे। आप मेरे मानी फरमाएं, हम हुजूर के अखलाक देखें, हुजूर ने बड़े फजाइल बयान किए मां बाप के, मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको कहता हूँ मां बाप आज बड़ी तकलीफ में,
एक बुजुर्ग मुझसे कहने लगे कि हजरत जी पीर साहब मैं तो किसी को बताता भी नहीं कि मेरे बच्चे नाफरमान है, मेरी बरादरी वाले तो कहते हैं कि शायद जो रोटी हलाल नहीं खिलाता उसके बच्चे नाफरमान हो जाते हैं, तो मैं तो इसलिए डरता हूँ कि कोई मेरे रिस्क पर मेरी तरबियत पर शक न करे तो बात भी नहीं करता। तो मैंने कहा ऐसे न कहे, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा तो नाफरमान हो गया था, क्या इतने इतने दुख बूढ़ों ने संभाले, इतने इतने दुख गहराइयां, इतनी असीयत ना, पता है आपको कि आप हजारों रुपया भी दें लेकिन जब इतने कह रहे थे ना अब्बा जी तुसी भी थोड़ा सोचिया करो बस। फिर वो रात गुजरती थी, वो दिन लंबे हो जाते, वो बात बुलाते बुलाते कब्र का वक्त आता, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजाइल बयान किए माँ बाप के लेकिन खाली फजाइल नहीं लेकिन जनाबे हलीमा दरवाजे पे दाखिल हुई, पुराना दुपट्टा, पुराने कपड़े, सादी बीवी, देहाती रंग, देहाती चाल ढाल, जनाबे हलीमा दरवाजे से दाखिल हुई मस्जिद शरीफ के, और फिर मैंने उन्हें उठते देखा जो नबियों के इमाम, मैंने इमाम लंबी आप मेरी बात को समझ में क्या क्या, यानी माँ बाप के इकराम का जो रंग हुजूर ने बयान फरमाया अमलन, हदीस की तीन अकसाम होती है ना, कौली है, फेली है, तकरीरी है, ये जरा फेली हदीस को मुलाजा फरमाइएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे आगे बढ़े और एक हदीस में लगी है कि हुजूर ने अपने कंधों से चादर उतारी, अल्लाह करे आपको समझ आया कि मेरे वाली चादर नहीं, तेरे वाली चादर नहीं, ये वो चादर है जिसके तज़किरे मेरा रब कुरान में बयान फरमाया, वो चादर उतार के जमीन पे बिछाई, हजरत हलीमा को बिठाया। अब ये जो किरदार है ना, ये बड़े सारे लोगों की तरबियत कर गया कि माए जब आए तो वली गौस तो सब नबी नहीं, अगर नबियों का इमाम भी उठ के खड़ा हो जाए ना तो तू भी जरा उठ जाए, तू भी जरा माँ बाप के लिए खड़ा हुआ कर अमल। और अल्लाह के लिए पता हुआ भी हजरत इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह का वायदा लाया, अल्लाह के रसूल फतह मक्का के बाद इमाम के लिए मस्जिद शरीफ में तशरीफ लाया तो हजारों की तादाद में सहाबा मुंतजिर थे, अचानक आंखों में आंसू, ये दुख भी किसी वक्त भी याद आया, किसी वक्त भी याद आया। मियां साहब ने कहा दिल कर रहा है, तेने कोल बिठा, बस दिल कर रहा है, आज तबीयत लग गई है, दिल कर रहा है, तेने कोल बिठा ला ते दर्द पुरानी छेड़ा। कभी कभी याद आ जाता है, हुजूर तशरीफ लाए, सहाबा को बैठे हुए देखा, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आए, तो सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ा दी, तकमीले नमाज पर सहाबा ने पूछा हुजूर आज कोई वजह नहीं समझ में आई आंसू बहाने की, तो हुजूर फरमाने लगे वजह कोई भी नहीं थी, जब नमाज पढ़ाने आया तो मुझे अपनी माँ की याद आई, अब मेरी बात को समझो। हुजूर ने फरमाया अम्मा याद आया, या रसूल अल्लाह वादा, तो फरमाया मेरी माँ ने तो वक्त देखा था ना कि जब मेरी उम्र 6 साल थी, काश आज मेरी अम्मा अमीना मौजूद होती, मैं तुम्हें नमाज पढ़ाने आता, मैं तुम्हें नमाज पढ़ाने आता, और अल्लाह अकबर कह के नमाज की नीयत बांध लेता, सूरह फातिहा की तिलावत कर लेता, मेरी माँ अमीना को कोई काम याद आता, वो पर्दा सिरकाते कहती बेटा मोहम्मद मेरी बात तो सुनना, हुजूर फरमाते हैं मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम में नमाज छोड़ देता पहले अम्मा की बात सुन गया। नबी पाक ने और ये कुछ लोग इस पर ही कहते हैं कि ये रवायत आप इमाम सुयूती से लाए हैं, अगर ये फजाइल की रवायत है मुतबर है, लेकिन इसकी असल इस याद करने की असल आपको सही बुखारी में मिलेगी। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे मुल्क शाम से एक शख्स आया, मुल्क शाम से, और हुजूर के सामने खड़ा हुआ तो उसने कांपना शुरू कर दिया, डरने लगा, गरीब आदमी डरता रहता ना बेचारा, डरने लगा, कांपने लगा, क्योंकि अरब के माशरे में जो बादशाहों का, अमीनों का, वजीरों का, वडेरों का तसव्वुर था वो खतरनाक था, खतरनाक था। आपके मुल्क के अंदर एक वडेरे ने एक दफा एक शख्स को दुर्रों से मरवाया था, मैं नाम नहीं लेता लेकिन मिसाल देता हूँ, दुर्रों से मरवाया था, तो बार बार पता चला किसी ने मूछे मेरी तरह चुकी रखी, मिसाल जो होता है
ये स्टेटस होता है। आज भी आज के अमीर नाराज हो जाते हैं, वो कहते हैं ये डिजाइन मुझसे पहले कैसे आपने आके बांट दिया, इस पर तो मेरा हक था, इस पर तो मेरा इख्तियार था। ये मैं कहता हूँ ये हारे हुए लोगों की सोच है, ये सोच है, मेरी बात पर तवज्जो है, ये हारे हुए लोगों की सोच है। किसी से दुनियावी तौर पर आगे बढ़ने की कोशिश करना, जीते हुए लोगों ने तो ट्रकों के पीछे लिखवा दिया, ट्रकों के पीछे जीते हुए लोगों ने उन्होंने लिखवा दिया तू लंघ जा साड़ी गया है। मैं सही कह रहा हूँ, ये जीते हुए लोगों की सोच, ये जीत गए। उसने कहा तू जा, ओ दरवेश ने कहा था जितन जितन ते हाला की खेत, ये ते आम के ना भाई, हम जरा स्टाइल जरा हट के जितन जितन ते हार कोई खेले तू हारन खेल फकीरा, जितन दा मन कौड़ी पैसा ही हारन दा बोल हीरा। जितने दिन ने इस काम निकले हो छोड़ तू डर का बंदा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू डरता क्यों है, तो अर्ज करने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं मदीने की हुकूमत के सरबराह के पास आया, हमें अदाब नहीं आते और बादशाह किसी बात से भी नाराज हो जाते, तो डर रहा हूँ, पता नहीं मैं अदब पूरा कर सकूं कि नाज़रत अर्ज कहते हैं उसने क्या बात की और बात पहुंच कहां गई। हुजूर तो रोने लगे, दाढ़ी मुबारक आंसुओं से भर गए, या रसूल अल्लाह क्या, तो हुजूर फरमाने लगे मियां तो डर ना, तो किसी बादशाह के पास नहीं आया, तू तो उस बेटे के पास आया है जिसकी माँ गोश्त के खुश्क टुकड़े खा के भी रात गुजारती है, तो गरीब माँ का बेटा कहाँ कहाँ बाल दादा याद है, तो गरीब माँ का बेटा। दोस्त अपने रवैयों के अंदर जैसे जैसे आप नरमी लाते जाए और हुजूर के अखलाके आलिया को जैसे जैसे आप अपनाते जाए, और आप यकीन करें हमने मुआशरे को क्या देना है, आप हुजूर के अखलाक को अपनाते जाए, सच्चाई को अपनाते जाए, इखलास अपनाते जाएं, आजी की तरफ आते जाएं, दरगुजर आप ये सारे हुजूर के अखलाक आप अपनाते जाएं, अल्लाह ताला आपके दिल को सुकून दे देता है, सुकून दे देता है, सुकून। मैं पहले चला जाता था अक्सर जगहों पे, जो इलाके में कई महफिल होती थी, कभी फारिग होता तब नहीं जा पाता, इसलिए कि ज्यादा लोग पहचानने लगे। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कहता हूँ कि महफिल सुनने का सबसे ज्यादा मजा चौके सुनने में, पीछे बैठ आप मर्जी कर रहे, अब तो मेरी तरह का बंदा रो पड़े तो उसकी आंसुओं की भी फोटो बन जाती, पीर साहब हुजूर की याद में रोते हो, यानी जो काम जिसकी वजह से इसकी बख्शिश होने की बेचारे उसकी भी तुमने रुनुमाई कर दी, पीछे बचा कर वो जो लोग पीछे बैठे हो। मैं आपको बताऊं इस बंदे को आदत हो जाती है सियासी समाजी फलाई बंदे को स्टेज पे बैठने की, महफिल में मिलता की महफिल में आके बैठ जाने, नकीब को गर्दन ऊंची कर करके दिखाता है कि मैं आ रहा हूँ किसी तरीके बुला ले मुझे, ये परेशान है इसलिए कि ये अगर हुजूर के अखलाक को अपनाता, किरदार को अपनाता, इसके रवैये अगर वो वाली सहूलत रखते जो सरकार ने दी है, इसको पता होता कि मैं जहां भी बैठा हूं आया तो मदीने वाले के लिए, जिस जगह बैठा हूं रसूल कायनात के लिए, नबी पाक के लिए आया, और मुझे कोई देखे ना देखे मेरे रसूल तो मुझे देख रहे हैं, इसका जीना आसान हो गया, फिर इसका चलना आसान हो गया, फिर इसका उठना बैठना आसान, इसका काम करना आसान हो गया, इसका सुबह और शाम आसान। अपने अखलाक के अंदर मुखाक पर सबसे जरूरी आज जिसकी हमें जरूरत है वो नाम नमूद से बचे, खुदा अब बस करना, बड़ी हो गई फोटो, बड़ी हो गई वीडियो, बड़ी हो गई मूवी, बड़ा हो गया स्टेटस, अब थोड़ा बाहर आना, अब तो लीडरों की बहुतात है, अब तो कारकुनों की जरूरत है, अब लीडर सहता है, अब तो हमें जरूरत है कि जो लोग दो चार कारकुन भी कहीं मिली जाए, लीडर लीडर सरबराह ही सरबराह, अपने लीडरों में तो मुश्किल हो जाएगा, चल आप से मेरी गुजारा। लेकिन ना आप बैठते हैं कहते हैं मौलवी कुछ भी नहीं कर रहा, कितना को बाय तैयार किया आपने मौलवी को, क्या है उसके कब्जे में, मसलन वो क्या कर सकता है, पीर साहिबान कुछ नहीं कर रहा, पीर साहिबान के नाम के साथ तो आपने फ्रॉड का लेबल लगा रहा है, पीर तो खैर का काम करना भी चाहे तो बेचारा नहीं कर सकता, ये कोई अगर किसी का किसी पीर का अकीदतमंद होता है तो गरीब आदमी है कोई हो जाए, अमीर तो बरकत के लिए महफिलें, जब गरीब थे तो बरकत के लिए मिलाद की महफिलें कराते थे, जब अमीर हो गए तो फिर फैशन है ये कहना कि मिलाद की दलील कोई, ये नए दौर का फैशन है, इसलिए कि ये अब थोड़ी सोसाइटियों के अंदर जाएंगे तो फिर तो ग्यारहवीं की दलील कोई नहीं,
अब हम अमीर भी हो गए, अब हमें दलील कैसे मिलेगी? तब हमने जब गरीब थे, और मैंने पहले भी कहा था, फिर कहता हूं, तुम भी नारे लगाते हो, पहले 5 साल किसी और के, अगले 5 साल किसी और के, हो तुम अमीर जाते पराठों में जलसा रहते, और तुम बिना वीडियो बना के दिखाते हो अपने लीडर को कि मैं इतने हजार बंदे लेके आया हूँ, देख लो गरीबों का तुम्हारा फर्क कितना निराला है, कि तुम अपने लीडर के सामने उसके जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, हम अपने रब करीम के सामने मुस्तफा करीम के या रसूल अल्लाह के नारे लगाते हैं। फिर हमें किसी 5 साल में बदलना नहीं पड़ा, जब से पैदा हुए नबी पाक के नारे लगा। मैं सादा बताता हूँ, थोड़े दिन पहले नशीकुपुरा में इज्तिमा था बहुत बड़ा, हमारी तहरीक के अब आपने बंदोबस्त किया, तो मेरा एक दोस्त है बड़ी गाड़ी ले आया, बड़ी ज्यादा महंगी उसके पास गाड़ी है, तो मैंने उसकी गाड़ी में बैठते हुए कहा, मैंने पुत्र हूँ नशी किनू किनू दसागे साढ़ा डेली तो मुसीबत बन जाएगी, जो देखेगा वो कहेगा देखो ये कहाँ से निकल जाए, और ऐसे भी तय नहीं करते तो फिर क्या मतलब, ये भी एक खौफनाक मंजर। तो वो कहने लगा साहब सबको पता है मैं ये काम करता हूँ, गाड़ी कुछ भी नहीं होता, बैठ गया एक दिन पहले तो प्रोग्राम कर रहे, अगले दिन लाहौर गए तो किसी ने धोखा दे दिया, तुम काम की करते हो ये गड्ढे में, आपका क्या करता था, लेकिन आप यकीन करें उसके सवाल का इतना मजा आया कि दिल ठंडा हो, अपने काम से बड़ा इसलिए मुझे कोई उकतावट, मैं शौक है ये मिला, ये मेरा शौक है, मैं मजबूरन नहीं करता था, जो बंदा शौक से लगा वो कैसे चलेगा, उसने मुझे रुका नहीं लगा, कहा कि आप बड़ी गाड़ी में थे तो आप करते क्या हैं, तो मैंने कहा मैं नहीं कहता, वो कोट मिठन वाले दरवेशों की जुबान में जवाब देता हूँ, वो कहते हैं मैं अपनी हजारती तो कुर्बान थी माँ, मेरे लिए मोहम्मद को की दे गुजर, और क्या हसीन कारोबार करते हैं, कमली वाले से प्यार करते हैं भाई, अपने अखलाक और खूब प्यार करें रसूल पाक से, खूब मैं हर जगह बात कर रहा हूँ, यहाँ भी खत्म करते हुए कहने लगा, हमारे हुक्मरान कहते हैं हमने फ्रांस की मजम्मत कर ली, हमने फ्रांस की तवज्जो है मेरी बात पर, कल किसी बंदे ने ना कौमी असेंबली में कोई बात कर दी है, इदारों के खिलाफ नहीं करनी चाहिए कोई भी बात, हमारे इदारे ही तो हैं जो बचाए रखा हुआ है हर चीज को, और हम अपने इदारों के साथ खड़े हैं, पर एक बात कर दी है तो मजम्मत से काम नहीं चला तो अब केस भी कर रहे हैं कि नहीं, तो खाली मजम्मत कर देना, आपने तो मजम्मत कर दी, इमाम साहब ने ना जुमे वाले दिन ऐलान किया कि मस्जिद बांधी है तो सारे मस्जिद की खिदमत करेंगे, तो मोहल्ले का जो सबसे अमीर बंदा था वो झाड़ू लेके आकर मस्जिद में झाड़ू देना शुरू कर दिया, तू क्या कर रहा है, कहने लगा आपने कहा तो मस्जिद की खिदमत करके सवाब हासिल करें तो मैं भी खिदमत कर रहा हूँ मस्जिद, तो इमाम साहब उसे कहने लगे ये खिदमत ना इस गरीब को दे, तू पैसे दे ताकि मस्जिद का लेटर डलवाए तुझे इसका सवाब होगा, आप ना मेहरबानी करें वजीर आजम साहब ये मुजम्मत वाली खिदमत आप हमारे जिम्मे रखें, हम इंशाल्लाह बोलते हैं खिदमत भी करेंगे, मुजम्मत भी करेंगे और मुरम्मत भी करेंगे, ये आप हमारे जिम्मे रहने दें और इंशाल्लाह करेंगे और खूब करेंगे, दुश्मन अहमद पे शिद्दत की मुल्कों से क्या मुरम्मत की, और शेर ठहरे जिसमें ताजिम हबीब उस बुरे मजहब पे लाल, हम मुजम्मत भी करेंगे मुरम्मत भी करेंगे, आप ये मुजम्मत ना करेंगे, आप तो आंखों में आंखें डाल के बात करेंगे, आप तो मनसब दिया गया मनसब के मुताबिक चलेंगे, ये सवाब आप गरीबों के हिस्से में रहने दें, आप जाकर फिर मेरे सवाब ना हासिल करें, आप टेंडर की तरफ आए मेहरबानी फरमाओ, और ये आप किसी और को बताइएगा ये कहानियां कि हमने मुजम्मत कर दी है, आपकी जिम्मेदारी आपकी, मैं आपको जिम्मेदारी दे रहा हूँ, आपको कह रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, उलमा और मुशायरा जो करते मैं आप में से हूँ, आपको कह रहा हूँ, मेरी मिल्लत का जवान तो नए फैशन का पजामा पहनने लग जाए तो मशहूर हो जाता है, तो आप अगर फ्रांस के खिलाफ एहतजाज करेंगे और हर जगह आप बोलेंगे तो आप क्या समझते हैं कि इनकलाब नहीं आया, यह क्या बात है, और मैं आपको जिम्मेदारी से कहता हूँ, जिम्मेदारी से ये या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारा इतना तगड़ा नारा है कि किसी दूर दराज अकेले जगह पे बैठ के एक बंदा भी लगा दे तो सारे का सारा कुफर काम हो जाएगा, तगड़ा नारा है।
تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت